तो अभी मैंने ब्लॉक कर दिए हैं। अब ये जो करे कर, मतलब जो कर सकते हैं कर ले। मेरा चैनल हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल। एक और नए वीडियो पे आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। और आज बहुत दिनों बाद मैं वीडियो बनाने बैठी हूँ। मतलब सच में काफ़ी दिन से मैं वीडियो नहीं बना रही हूँ। एक्चुअली वीडियो बनाने का सच में जो मन था ना मेरा, बिल्कुल उठ गया है। तो फिर भी कल भी सोची थी कि छोटा मतलब कुछ बनाऊं, लेकिन तैयार भी हुए लेकिन नहीं बना पाई। फिर शॉर्ट वीडियो बना के रख दिए। तो आज कुछ मतलब ऐसे थोड़ा बहुत बातें कर लेंगे। और मतलब आज मेरे जो बलून ब्लास्टिंग का वीडियो था उसका, तो मतलब उस पर फिर वीडियो बनाने का रिक्वेस्ट मिला है मुझे, तो वो बनाऊंगी। और अभी उसी वीडियो में मुझे काफ़ी सारे रिक्वेस्ट मिले हैं वो वासी का। तो इसमें मैंने काफ़ी सारे 2 वीडियो पहले बनाए हैं। 2 वीडियो पहले बनाए हैं, तो अभी फिर से मुझे बस उसी में वीडियो बनाने का, मतलब उबासी लेके वीडियो बनाने का रिक्वेस्ट मिल रहा है। और ऐसे उबासी को ऐसे मुंह में होल्ड करना है, मतलब ऐसे आ करके ऐसे उबासी को कैसे होल्ड कर सकते हैं। मुझे आप सबको पता है कि मतलब जो मेरे रेगुलर्स जो मेरे वीडियो देखते हैं, पता है सबको कि मुझे बहुत ज़्यादा उबासी आती है। और वीडियो में तो ऐसे मैं मतलब वीडियो में तो नहीं दिखता है, क्योंकि जब एडिट करते हैं ऐसा हो जाता है तो मैं उसको स्किप कर देते हैं। तो अभी मतलब जो लाइव में आते हैं, मेरे लाइव अटेंड करते हैं, जो मेरे लाइव अटेंड करते हैं उनको पता है कि मैं इतना ज़्यादा उबासी लेती हूँ। मतलब सचमुच का इतना ज़्यादा उबासी लेती हूँ मैं। बहुत ज़्यादा उबासी आते हैं मुझे शुरू से ही। और अभी तो मुझे मतलब नींद भी आ रहा है मुझे, तो मैं अभी इसलिए बैठ गई हूँ। चलो, मुझे नींद भी आ रहा है और मुझे वीडियो भी बनानी है नींद का ही। तो किसी को, मुझे लग रहा है कि किसी को नींद नहीं आ रहा है, जो बस उबासी देख देख के नींद को बुलाना चाहते हैं। मुझे तो मेरे सामने अगर कोई उबासी ले तो बस मुझे शुरू हो जाता है ऐसे। सच में ऐसा होता है। मुझे लगता है मतलब काफ़ी सारे लोगों के साथ ऐसा होता है कि कोई अगर सामने उबासी ले तो दूसरे को भी आ जाते हैं। ऐसे ऐसे मुंह पे हाथ रखना मना है, मतलब ऐसे उबासी लेते हैं तो ऐसे हाथ हाथ ऐसे रखते हैं ना, तो वो मतलब रिक्वेस्ट ये है कि मैं हाथ से ऐसे ना ढकूँ, ऐसे ही रखूँ। तो मुंह में मक्खी घुस जाएगा मेरा। कितने सारे उबासी आ रहे हैं मुझे नहीं पता, गिनती तो नहीं कर रही हूँ मैं, लेकिन बहुत आते हैं मुझे उबासी। और मतलब कोई किताब लेके बैठो या पेपर वगैरह कुछ, वो अगर लेके बैठते हैं तब तो हो ही गया। मतलब उबासी के साथ साथ नींद भी आ जाएगी तुरंत। मतलब छींकना, मतलब स्नीजिंग का वीडियो। स्नीजिंग तो ऐसे मतलब गुदगुदी करके उसके बाद लाना पड़ता है,
लेकिन उबासी वो तो मतलब ऐसे ही अपने आप आ जाते हैं, पता नहीं इतना ज़्यादा कैसे आते हैं, लेकिन बहुत आते हैं मुझे। ऐसा नहीं है कि अभी सो मतलब अभी लेटेंगे तो अभी सो जाएंगे, ऐसा नहीं है। लेकिन और अगर कभी ऐसे उबासी लेते मतलब ऐसे किए और अगर किसी ने टच कर लिया तो बस वो मेरा वो तो कंप्लीट जब तक नहीं होगा, मतलब ऐसा लगता है ना मुझे, मतलब मेरी सांस अटक जाती है। जैसे उबासी अगर मेरा ऐसे उबासी ले रहे हैं और अगर कोई किसी ने टोक दिया तो, जैसे कभी कभी छींक लेते समय होता है ना कि छींक रहे हैं और बीच में से कोई टोक दे तो छींक नहीं आती है, वैसे उबासी के टाइम भी ऐसा ही होता है। और अगर कभी ऐसा हुआ तो जब तक वो नहीं होगा तब तक तो मेरा हो गया, सांस अटक जाएगी मेरी। हाथ दे दिए। चलो ज़्यादा उबासी नहीं लेंगे, मतलब वीडियो ज़्यादा लंबा नहीं बनाएंगे, छोटा ही बनाते हैं। और पता है मेरा ये ठीक हो गया था ना मेरा, मतलब जो भी मेरे सेप्टम पहनने का मतलब वो नाक नाक ठाशा जिसे कहते हैं बंगाली में, तो वो पहनने का रिक्वेस्ट करते हैं, बहुत से रिक्वेस्ट मिलते हैं मुझे कि ऐसे मतलब ये नहीं वो पहन के दिखाने के लिए। तो तो उस दिन मैं नया लाई थी ऐसे, तो मैंने तो नाक ठजा वो नहीं पहनूंगी, वो तो मैंने पहले ही मना किया है कि वो अभी नहीं पहनूंगी, वो 6 महीने बाद पहनूंगी मैं, अभी बिल्कुल नहीं पहनूंगी क्योंकि वो नहीं पहन पाऊंगी अभी। तो मैं छोटा सा रिंग बना के लाई थी, बताए थे मैंने कि छोटा सा रिंग बनाऊंगी, इससे थोड़ा छोटा, तो ले आई थी। तो उस दिन मैंने कोशिश की है पहनने की, दीदी से दिए कैसे पहनाएगी, दीदी को तो मिला ही नहीं, और मैं खुद से ट्राई की तो मुझे भी नहीं मिला। तो फिर सेकंड इसको निकाल दिए थे। मैं वैसे वीडियो रखी थी, ठीक है, छोटा सा वीडियो रखी थी, मैं दे दूँगी वीडियो, मतलब ऐसे वीडियो चला के रखी थी कि ऐसे पहन रही हूँ, निकाल रही हूँ, ठीक है। तो ऐसे तो मैं जब उसको मतलब इसको निकाल ली थी, निकाल के उसको डालने के लिए, फिर वो तो निकाल लिए थे, फिर मुझे इतना डर लग रहा था कि मतलब इसको दोबारा पहन नहीं पा रही थी मैं, सच में बहुत डर गई थी कि अब अगर इसको मैं पहन नहीं पाऊँगी तो क्या होगा, मतलब अगर इसको पहन नहीं पाई और फिर मेरा मतलब कैसे क्या होगा, मतलब इतने दिन से मतलब तकलीफ़ किए इसके लिए, अभी अगर ये अचानक नहीं पहन पाई, बंद हो गया, तब क्या होगा। बहुत डर गई थी मैं। फिर मतलब कोशिश करके खुद ऐसे बहुत दर्द हुआ, फिर मुझे मिला तो मैं मतलब जो पहनी मैं खुद से। फिर मैं दूसरे दिन फिर से ट्राई किए कि चलो मैं खुद देखती हूँ पहन पाती हूँ कि नहीं। दूसरे दिन फिर से लिए, उस दिन भी वीडियो किए कि अगर अगर पहन पाती हूँ, अगर पहन लिए तो आप सबको दिखा नहीं पाऊँगी कि कैसे पहने, तो इसलिए दूसरे दिन भी वीडियो लिए, लेकिन उस दिन भी नहीं हुआ। उस दिन भी इसको निकाल के उसको वो रिंग जो लाई थी उसको, वो थोड़ा सा अंदर गया, जस्ट थोड़ा सा, लेकिन अंदर नहीं जा रहा है। इतना दर्द हुआ मुझे, बहुत दर्द हुआ। तो मुझे ना बहुत दर्द हुआ।
फिर क्या किए, फिर उसको नहीं पहन पाई, फिर निकाल दिए। फिर इसी को फिर से पहने और इतना दर्द हुआ, मतलब एक एक तो ये अभी भी अंदर से अभी भी पूरी तरह से नहीं सूखा है, और उस बीच मैंने इतना इसके ऊपर टॉर्चर किए, 2 बार ऐसे निकाले पहने, निकाले पहने। पहले दिन एक बार निकाले फिर से पहने, दूसरे दिन फिर से निकाले फिर से पहने। तो ऐसे उसको मतलब नया जो लाई थी वो पहनी, तो काफ़ी टॉर्चर हो गया इसके ऊपर। मैं वीडियो दे दूँगी, जो मतलब मैंने जो ट्राई किए वो उसी का छोटा सा वीडियो मैं दे दूँगी, ठीक है। मतलब आप सब जो जो मुझे कहते हो ना कि वो नया पहन के दिखाए, एक में 2 डाल के दिखाए, सेप्टम में भी 2 डालने का ऐसे मतलब रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि सेप्टम में भी 2, जैसे यहाँ पे इस हॉल में मैं 2 रिंग डाली थी, तो सेप्टम में भी 2 रिंग डालने की रिक्वेस्ट कर रहे हैं। मतलब इसलिए कुछ भी करो, मतलब क्या बताएं। तो ऐसे तो सेप्टम में कभी मैं 2 एक ही नहीं डाल पा रही हूँ, 2 कैसे डालूँगी। और और एक बात कह दे आपसे, मतलब कुछ कुछ फ्रेंड मेरे उस दिन लाइव में मैं ऐसे कह रही थी कि मुझे मतलब लाइव में आने के लिए फ़ोर्स कर रहे हैं कि लाइव में आना ही पड़ेगा। तो मेरे कुछ फ्रेंड ऐसा भी बोल रहे हैं कि अगर मैं लाइव में ना आऊँ और जैसे वो चाहते हैं वैसे लाइव में आके उनका रिक्वेस्ट ना रखूँ, तो मतलब मेरे चैनल को लेके कुछ कहा है, कुछ कर देंगे मेरे चैनल को, नहीं रखेंगे, मतलब मेरे चैनल ऐसे चलाने नहीं देंगे। तो मेरा चैनल में तो ऐसा कुछ है भी नहीं, ठीक है, छोटा ही चैनल है, क्या करेगा। डर नहीं रही हूँ मैं। पहले दिन डर गई थी, सच में डर गई थी पहले दिन, तो जब ऐसे कहा तो फिर डर के ही आई थी उस दिन लाइव में। नेक्स्ट जो लाइव में आई थी डर के ही आई थी। अभी फिर से ऐसा ऐसा मतलब उस दिन तो आई थी, अभी फिर से कह रहे हैं, तो अभी मैंने ब्लॉक कर दिए हैं। अभी जो करे कर, मतलब जो कर सकते हैं कर ले। मेरा चैनल में वैसे भी कुछ है नहीं। क्या फ़र्क पड़ता है ना। चलो उबासी तो बहुत सारे ले लिए, बातें भी बहुत कर लिए। टाटा। बहुत सारा उबासी ले लिया, और आँख देखो मेरा छोटा हो गया है बिल्कुल, मतलब मैं अभी सो जाऊंगी। तो अभी मैं सो जाती हूँ, सचमुच का सो जाती हूँ। वैसे अभी अगर लेटूँ, मतलब अभी लेटूँगी तो नींद नहीं आएगी, मुझे पता है, मुझे दिन में नींद नहीं आता। रात में कितना भी ना सो, दिन में नींद नहीं आता है। तो अभी मैं सो भी नहीं पाऊँगी, लेकिन नींद बहुत आ रहा है मुझे। तो चलो टाटा, मिलते हैं किसी और वीडियो पे किसी और रिक्वेस्ट के साथ। जैसे कि अभी जो बिग बलून ब्लास्टिंग का वो भी बर्थडे बलून ऐसे, मतलब बिग वाला, ठीक है, मैं ले आऊँगी। हैप्पी बर्थडे। तो टाटा, मैं सोती हूँ, अभी सो जाती हूँ, ठीक है। आप सब वीडियो देख के आप सब भी सो जाओ। चलो टाटा।